ये फूल बने हुए हैं। दृश्य। अचानक एक गाय ट्रक चलाकर सड़क पर आती है। सब लोग हैरान होकर देखते हैं कि गाय कैसे ट्रक चला रही है। ट्रक के पीछे बहुत सारे केले से भरा हुआ बड़ा डिब्बा है। केले सुनहरे पीले चमक रहे हैं। ट्रक को धीरे धीरे गांव में लाती है। बच्चे तालियां बजाते हैं और खुश होकर दौड़ते हैं। गांव के लोग इकट्ठा होते हैं। गाय मुस्कुराकर केले बांटने लगती है। हर कोई एक एक केला लेकर खाने लगता है। बच्चे और बूढ़े सब केले खाकर हंसते हैं। गाय खुश होकर सबको देखती है।